अगर आप बाइक चलाते हैं तो आपने कभी न कभी मोटरसाइकिल के माइलेज को बढ़ाने के बारे में जरूर सोचा होगा। देश में कई ऐसी कंपनियां हैं जिनकी कुछ मोटरसाइकिल काफी अच्छा एवरेज देती हैं। ये मोटरसाइकिल उतनी पावरफुल तो नहीं है, लेकिन पेट्रोल में आपके पैसे बचाने के हिसाब से टॉप पर आती हैं। वैसे अगर आपकी बाइक कम माइलेज दे रही है तो आप कुछ टिप्स को फॉलो करके अपनी बाइक का एवरेज बढ़ा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम अपनी बाइक से ज़्यादा माइलेज कैसे ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर ले। अगर हमें ज़्यादा एवरेज मिलेगा तो हमारे पैसे बचेंगे और हम ज़्यादा से ज़्यादा दूर तक जा पाएंगे। आपको हमेशा अपने विश्वसनीय पेट्रोल पंप से पेट्रोल भरवाना है जहां पर आपको पेट्रोल की अच्छी गुणवत्ता मिल सके। आज के समय बहुत सारे पेट्रोल पंप पर मिलावट हो रहा है। पेट्रोल के मिलावट के कारण बाइक का एवरेज तो कम होता ही है, इसके साथ इंजन पर बुरा प्रभाव पड़ता है। अपनी बाइक को कभी भी धूप में खड़ी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे पेट्रोल गर्म होता है और गर्म पेट्रोल में बाइक कम एवरेज निकालती है और इससे इंजन को भी नुकसान होता है। मोटरसाइकिल के टायर प्रेशर यानी टायर की हवा को हर हफ्ते चेक करवाते रहना चाहिए। आपको टायर में उतनी ही हवा रखना चाहिए जितना कि मोटरसाइकिल कंपनियां बताती है। टायर में कम हवा होने से मोटरसाइकिल का एवरेज भी कम हो जाता है, इसलिए टायर की हवा को चेक करवाते रहना चाहिए। कई बार जाने अनजाने में चलती मोटरसाइकिल पर हम अपने पैर को ब्रेक के पैडल पर रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। इससे अगर हल्का सा भी ब्रेक लगता है तो मोटरसाइकिल का पिकअप और माइलेज दोनों कम होते हैं। इसलिए अपने पैर को जरूरत पड़ने पर ही ब्रेक पैडल पर रखना चाहिए। हमें अपनी मोटरसाइकिल में बिना जरूरत के गियर चेंज नहीं करना चाहिए। जब जरूरत पड़े तब ही गियर चेंज करना चाहिए। अगर आपको ज्यादा से ज्यादा माइलेज लेना है तो आपको अपनी मोटरसाइकिल को हमेशा 45 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ही चलाना है। अगर आप इससे ज्यादा स्पीड में चलाते हैं तो आपकी मोटरसाइकिल का एवरेज कम हो जाने के चांस बढ़ जाते हैं। मोटरसाइकिल के एक्सेलरेटर और ब्रेकिंग को धीरे धीरे से ले। अगर आप एक्सेलरेटर और ब्रेकिंग को तेजी से करते हैं तो इससे एक्सेलरेटर और ब्रेकिंग तो खराब होती ही है, इसके साथ एवरेज भी ड्रॉप होता है। अगर मोटरसाइकिल में पेट्रोल या फिर तेल की लीकेज हो रही है तो उसे जल्द से जल्द ठीक करवा लेना चाहिए। यदि सुबह सुबह बाइक में कहीं से पेट्रोल की स्मेल आ रही है तो इससे साफ पता चल जाता है कि मोटरसाइकिल में कहीं ना कहीं कुछ लीकेज है, तो लीकेज को जल्द से जल्द ठीक करवा लेना चाहिए। जब आप ब्रेक की सेटिंग करवाए तो जरूरत से ज्यादा ब्रेक को टाइट ना करवाए। कई बार ब्रेक टाइट हो जाता है, इससे पहिए और ब्रेक पर हल्का सा घर्षण होता रहता है जिसके कारण माइलेज भी कम हो जाता है। तो अब आप जान गए होंगे कि बाइक का माइलेज कैसे बढ़ाए। आपको अपनी मोटरसाइकिल का हमेशा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर आप उसका ध्यान रखेंगे तो वह आपका ध्यान रखेगी। ज्यादा से ज्यादा एवरेज पाने के लिए अपनी मोटरसाइकिल की सर्विस को भी समय समय पर करवाते रहना चाहिए। तो ये थे कुछ टिप्स जिनकी मदद से आप अपनी बाइक का माइलेज बढ़ा सकते हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन ऑन कर ले। फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो में।